तो अगर आप भी दाल, गोश्त और सब्ज़ी खा खा कर बोर हो चुके हैं और कुछ समझ भी नहीं आ रही कि क्या बनाया जाए, तो फिर ऐसे में सिर्फ आलू और बेसन से फ्रेंड्स ये ज़बरदस्त सालन बनाकर सबको हैरान कर दें। यकीन माने बच्चे बड़े सब प्लेटें चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं आपके लिए एक ऐसी आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ जो बगैर चिकन मटन के ही रॉयल टच देती है। और आलू बेसन के कबाब अक्सर नरम नहीं बनते, लेकिन कुछ टिप्स हैं जिन्हें फॉलो करके आप इन्हें नरम और जूसी बनाकर ये ज़बरदस्त सालन तैयार कर सकते हैं। तो चलें फिर देर कैसी, अपनी ये ज़बरदस्त रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर 1 पाव बेसन लिया है और बेसन को मैंने अच्छे से छान लिया है। आपने भी बेसन को छान कर ही यूज़ करना है और ये सारा बेसन यहाँ पर यूज़ नहीं होगा। हम सिर्फ 2 आलू और 1 कप बेसन से ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे। तो 1 कप भरकर मैंने बेसन डाल दिया है। अब यहाँ पर कुछ मसाला जात हैं जिनमें मैंने तकरीबन 1 टीस्पून लिया है लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर का यूज़ किया है, तकरीबन हाफ टी स्पून से भी कम मैंने धनिया पाउडर का यूज़ किया है, कुटी हुई काली मिर्च मैंने ली है तकरीबन हाफ टी स्पून, और साथ ही मैंने बिल्कुल थोड़ी सी अजवाइन ली है जिससे इंशाल्लाह टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और हमारा ये सालन दूध हजम बनकर रेडी होगा। तो फ्रेंड्स अब 1 चम्मच की मदद से हम इन्हें तमाम मसाला जात को बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने 2 अदद आलू लिए हैं और आलू को मैंने छीलने के बाद तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको बॉईल होने के लिए रख दिया था, जिसमें आलू बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आलू को हम एक बारीक ग्रेटर का इस्तेमाल करते हुए इस बेसन में अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपने भी इसी तरह आलू को बारीक ग्रेट करना है। अगर आप इसको मैश करके डालते हैं तो फिर ये ख्याल रखना है कि इसमें गुठली नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर दूसरे आलू को भी मैं ग्रेट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आपने मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है कि जब आपके पास कुछ भी ना हो पकाने को या घर में अचानक से मेहमान आ जाएं तो फिर आप ऐसे में क्या बनाते हैं। मैं तो अक्सर यही करती हूँ, जब मुझे समझ नहीं आ रही होती या फिर हम दालें सब्जियाँ वगैरह खा खा कर बोर हो जाते हैं, तो फिर ऐसे में मैं बेसन और आलू से ये ज़बरदस्त सालन तैयार करती हूँ। सब प्लेटें चाटने पर मजबूर हो जाते हैं, बड़ी ही खुशी खुशी से खाना खाते हैं। तो यहाँ पर आलू और बेसन को हम अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स करते हुए एक ज़बरदस्त सी टाइट सी डो रेडी करेंगे। तो यहाँ पर जब आपको लगे कि ये थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर है, तो ये डिपेंड करता है आलू के ऊपर। बाज़ दफ़ा आलूओं में मॉइस्चर ज़्यादा होता है और बाज़ दफ़ा कम होता है। तो अगर आपको ये थोड़ा सा ढीला फील हो तो आपने यहाँ पर 3 से 4 चम्मच बेसन इसमें मज़ीद ऐड कर लेना है। तो मैंने भी बिल्कुल इसी तरह ये एक टाइट सी डो रेडी कर ली है। तो डो का आपने इसकी कंसिस्टेंसी का खास ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा ना तो ये टाइट हो। अगर इसको बहुत ज़्यादा आप हार्ड कर देंगे तो आपके कबाब नरम और जूसी नहीं बनेंगे, और ये डो हम बहुत ज़्यादा नरम कर देंगे तो भी कबाब अच्छे नहीं बनते। इसलिए हमने यहाँ पर 1 चम्मच इसमें ऑयल लगाने के बाद अच्छे से मिक्स किया है और इसको हम तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे, जब तक हम यहाँ पर शानदार सी ग्रेवी रेडी करते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स मैंने 1 कप भरकर कुकिंग ऑयल लिया है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑयल को हम गरम करेंगे और इसके बाद मैं इसमें तकरीबन 2 मीडियम साइज़ के प्याज हैं जिन्हें बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया मैंने, ये इसमें ऐड करूँगी। तो फ्रेंड्स बर्तनों को अच्छे से साफ़ किया करें कि रिस्क की कदर किया करें और रिस्क को ज़ाया ना किया करें। तो फ्रेंड्स अगर आप भी स्मूथ और सिल्की सा मसाला रेडी करना चाहते हैं जिससे ग्रेवी शानदार बने, तो उसमें फिर ये आपने ख्याल रखना है कि गर्म ऑयल में ही आपने प्याज डालने हैं। अगर ठंडे ऑयल में प्याज डाल देंगे तो प्याज अच्छे फ्राई नहीं होते और वो फिर बाद में गलते भी नहीं हैं। तो इसीलिए आपने ऑयल का ख़ास ख्याल रखना है कि जब ऑयल अच्छा सा गर्म हो जाए तो फिर आपने इसमें प्याज डालने हैं। और साथ ही मैंने यहाँ पर कुछ खड़े मसाला जात ऐड किए हैं, जो कि एक बादियान का फूल था, 2 से 3 अदद मैंने लौंग डाले हैं, दालचीनी का टुकड़ा डाला है, छोटी इलायची डाली है और एक तेज पत्ता मैंने इसमें ऐड किया है। अगर आपके पास बड़ी इलायची हो तो वो भी डाल सकते हैं, उससे बड़ा ही स्ट्रॉन्ग सा फ्लेवर मिलेगा आपको इसकी ग्रेवी में। तो मेरे पास अवेलेबल नहीं थी इस टाइम, तो इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया है। फ्रेंड्स यहाँ पर साबुत मसाला जात को हमने 1 मिनट तक फ्राई किया है। अब मैं इसमें डालूंगी लहसुन और अदरक का पेस्ट 1 चम्मच भरकर और आधा चम्मच मैंने इसमें हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है। अगर आप तेज़ मिर्ची पसंद करते हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, काट कर मिर्ची डालना चाहते हैं तो काट कर भी डाल सकते हैं। 1 से 1.5 मिनट हम इनको फ्राई करेंगे ताकि लहसुन और अदरक की कच्ची स्मेल ख़त्म हो जाए। अब यहाँ पर मैंने 2 से 3 अदर टमाटर लिए हैं और टमाटर की मैंने पेस्ट बनाकर रेडी की है ताकि ये हमारी जो ग्रेवी है बिल्कुल सिल्की और स्मूथ सी रेडी हो। तो इसलिए हमने टमाटर की पेस्ट बनाकर इसमें ऐड की है। अब यहाँ पर मैंने तकरीबन आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है,
आधा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है, बाकी हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दूसरे मसाला जात जिसमें मैंने गरम मसाला, काली मिर्च का पाउडर और धनिया जीरा वगैरह ये सारे मसाला जात मैंने अपनी रेसिपी के अकॉर्डिंग इसमें ऐड किए हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अपनी रेसिपी में ये तमाम चीज़ें डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारा बड़ा ही स्मूथ सा मसाला रेडी हो चुका है। अब हमने ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो फ्रेंड्स, बेसन के कबाब के लिए जब आपने ग्रेवी बनानी है तो ग्रेवी को थोड़ा पतला ही रखना है, क्योंकि ये बेसन के कबाब हैं जो कि अपने अंदर पानी को काफ़ी ज़्यादा सक करते हैं। तो इसीलिए फिर हमारे कबाब नरम बनेंगे जब हम ग्रेवी को ज़्यादा रखेंगे और इसमें काफ़ी देर तक हम कबाबों को पकाएंगे। तो यहाँ पर तकरीबन 2.5 गिलास मैंने, बड़े साइज़ का गिलास है, और 2.5 गिलास मैंने इसमें पानी ऐड किया है। और इसके साथ ही मैं यहाँ पर 2 साबुत मिर्चें ऐड करूँगी, जिससे बड़ा ही एक अमेजिंग फ्लेवर मिलेगा, खुशबू मिलेगी। और वैसे भी ये विटामिन सी से भरपूर होती हैं, तो आप भी हरी मिर्च को लाजमी से यूज़ किया करें अपने खानों में, जो कि हमारे स्किन को टाइट रखती हैं और झुर्रियाँ वगैरह से बचाती हैं। तो जब तक हमारी ग्रेवी रेडी होती है, दूसरी तरफ हम इस डो को भी चेक करते हैं। तो तकरीबन 15 से 20 मिनट में हमारी डो बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अब हमने क्या करना है कि इसके छोटे छोटे हमने पेड़े रेडी करने हैं, क्योंकि हमने इसके कबाब बनाने हैं। तो एक ही साइज़ के कबाब बनाने के लिए पहले मैं इसके छोटे छोटे गोले बनाऊंगी, फिर उसके बाद हम इसके कबाब रेडी करेंगे। ये हमारे कबाब एक ही साइज़ के बने और हांडी लुक वाइज बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी नज़र आए, क्योंकि फ्रेंड्स कोई भी काम हो नफासत से किया गया हो तो वो अलग ही नज़र आता है। तो इसीलिए आप भी कोशिश किया करें कि हर काम में आपकी नफासत झलकती नज़र आए। तो यहाँ पर इक्वल साइज़ के हमने ये तमाम इसके पोर्शन निकाल लिए हैं। तो बस अब हम एक एक इसका पोर्शन उठाते जाएंगे और हाथों में घुमाते हुए पहले इसको राउंड शेप देंगे, और फिर इसके बाद फ्रेंड्स हाथों में इसको प्रेस करते हुए इसको गोला कबाब की शेप देंगे। तो बारी बारी इसी तरीके से हमने ये तमाम कबाब पहले रेडी करने हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि अब आगे हमने क्या करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो किसी भी पॉइंट पर अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर किया करें, क्योंकि फ्रेंड्स वीडियो बहुत ज़्यादा मेहनत से बनती है और आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमत रखता है। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो बस फ्रेंड्स, अब तमाम कबाब रेडी करने के बाद मैंने एक अदद कांटा लिया है और कांटे के ऊपर मैंने कुकिंग ऑयल लगा लिया है, ताकि ये कबाब इसके साथ ना चिपकें। तो किसी भी साइड पर आप इसको लगा सकते हैं कुकिंग ऑयल को। फिर इसके बाद मैंने कबाब लिया है, इसके ऊपर उसको अच्छे से प्रेस किया है, और प्रेस करते हुए फिर मैंने इसका एक शानदार सा रोल रेडी कर लिया है, जिससे बड़ी ही एक अमेजिंग सी लुक मिल गई है हमारे इस कबाब को। तो आपने भी बिल्कुल इसी तरह करना है। बड़ा ही एक आसान तरीका है, जिससे बिल्कुल न्यू स्टाइल के आपके ये कबाब रेडी होंगे, और इंशाल्लाह जब बच्चे खाएंगे तो ऐसा फील होगा जैसे कोई बड़ा ही रॉयल सा खाना उनको मिल गया हो। तो यहाँ पर अब हमने ना तो इसको फ्राई करना है, ना ही इसको अनहेल्दी बनाना है। इसको हेल्दी तरीके से हम तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने एक अदद स्टीमर प्लेट ली है। आप कोई भी छलनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसी ग्रेवी में एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें काफ़ी सारा पानी मौजूद है, लेकिन आपने इसकी टेंशन नहीं लेनी। इसमें से हम जितने भी खड़े मसाला जात हैं, अगर आप निकालना चाहते हैं तो इस स्टेज पर निकाल सकते हैं। तो ये स्टीमर प्लेट हम इसके अंदर रखेंगे। इसको सेट करने के बाद अब ये जितने भी कबाब हमने बनाकर रेडी किए हैं, तो ये इसके ऊपर रख देंगे। तो फ्रेंड्स, ना तो हमारे कबाब चिपकेंगे और ना ही टूटेंगे। बड़ी ही आसानी के साथ हम इसको इस तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो 15 मिनट का मैंने इसको स्टीम दिया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये कबाब अब अंदर तक कुक हो चुके हैं। ना तो ये अंदर से कच्चे रहे हैं, और ना ही इनको हमने अनहेल्दी तरीके से बनाया है, बल्कि हेल्दी तरीके से हमने इसको हल्का सा स्टीम दिया है, और झटपट ये काम हमारा मिनटों में रेडी हो जाता है। और इतनी शानदार हांडी हमारी तैयार होती है कि आप लोगों की सोच है। जब आप इसे बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना शानदार ये सालन बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर ये कबाब आप चेक करें, अंदर तक बन चुके हैं, कुक हो चुके हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं, और ना ही ये टूटे हैं, ना ही एक दूसरे के साथ चिपके हैं। तो बस इस तरीके से मैंने ये कबाब बना लिए हैं। अब इन तमाम कबाबों को हम इस ग्रेवी में डाल देंगे, और मीडियम सी फ्लेम पर फ्रेंड्स हम इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। इस तरह दम में जब हम इसको पकाएंगे, एक तो ये अंदर तक कुक हो जाएंगे अगर इनमें कोई कसर बाकी रह गई हो, और दूसरा ये एकदम नरम और जूसी बनकर रेडी होंगे। ऐसी शाही कबाब की ये हांडी आपकी रेडी होगी कि आप चिकन और मटन के कबाब खाना भूल जाएंगे, जब एक बार आलू और बेसन से ये शानदार कबाब हांडी बनाएंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप इन कबाबों की लुक चेक करें, माशाल्लाह से फूल कर भी ये साइज़ में थोड़े बड़े हो चुके हैं, जो कि लुक वाइज बहुत ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रहे हैं। तो बस इसी तरीके से आपने भी मेरी इन तमाम टिप्स को फॉलो करते हुए ये शानदार सी रेसिपी एक बार लाजमी से ट्राई करनी है। जहाँ लास्ट में बिल्कुल थोड़ी सी कसूरी मेथी मैं इसमें थोड़ा सा हाथों की मदद से मसल कर डाल दूंगी और हरा धनिया हम डालेंगे, जिससे बड़ा ही एक अमेजिंग टच मिलेगा आपकी इस हांडी को। तो अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसका फ्लेम भी हम ऑफ करेंगे और 5 मिनट के लिए हम इसको साइड पे छोड़ देंगे, ताकि ये अच्छे से तमाम मसाला जात के साथ ये कबाब वेल बैलेंस्ड हो जाएं और शानदार सा टच इनको मिले। तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये ज़बरदस्त किस्म की हांडी रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स बनाने का बहुत ही आसान तरीका जो कि आज मैंने आपके साथ शेयर किया है, आपने एक बार इस तरीके से लाजमी से इस रेसिपी को तैयार करना है, जो कि बिल्कुल लो बजट बनकर रेडी होती है और खाने में इतनी मज़ेदार है कि सब उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। तो आप इस सालन की लुक चेक करें, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का हमारा ये आलू और बेसन से सालन रेडी हो चुका है। मैं तो जब इसे घर पर बनाती हूँ तो बच्चे बड़े सब प्लेटें चाट जाते हैं। फ्रेंड्स आपने भी लाजमी से इस रेसिपी को बनाना है और अपना फीडबैक मुझे लाजमी देना है। तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट में आपके लिए बड़ी ही ज़बरदस्त और मज़ेदार रेसिपी लेकर आऊँगी। तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिए और दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।